फ्रेंड्स, मैं रंजीत एसकनकुट में आपका स्वागत है। मेरे पास आज एक वैगनर गाड़ी है। ये सीएनजी पेट्रोल वर्जन दोनों है, कंपनी फिटेड सीएनजी है। इसमें इसी गाड़ी में जो बेसिकली प्रॉब्लम है ना, गाड़ी पेट्रोल में मिसिंग कर रही है, सीएनजी में बिल्कुल परफेक्ट है। चलो मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या है। ये आप देखिए, हम गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हैं। देख रहे हो ना आप, पेट्रोल में है गाड़ी। आप ये देखिए, क्लियर होता होगा आपको। यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट है हमारी, बेल्ट घूम रहा है यहाँ पे। देखिए जो मिसिंग है गाड़ी में यही है। अभी इसको क्लियर थोड़ा कर लीजिए, फिर मैं सीएनजी में करके दिखाता हूँ इसको। देख रहे हो आप, अब इसको सीएनजी में करता हूँ मैं अंदर से। अब इसको मैं सीएनजी में करता हूँ यहाँ से। अभी नहीं हुआ, अब थोड़ा हल्की सी रेस्ट दे देंगे, हो जाएगा सीएनजी। आप ये देखिए, गाड़ी सीएनजी पर लग गई है यहाँ से। देख रहे हो आप, थोड़ी गर्म होने के बाद लग जाती है। अब दिखाता हूँ मैं गाड़ी में आपको। ये देखिए, गाड़ी बिल्कुल ही साइलेंट है यहाँ पे। देख रहे हो ना आप, देखिए जो होता होगा आपको। स्टार्ट है गाड़ी। दोस्तों जो बेसिकली प्रॉब्लम है इसकी पेट्रोल में ही है, पेट्रोल में ही गाड़ी मिसिंग कर रही है। एक बार फिर से मैं पेट्रोल में करके दिखा देता हूँ आपको। चलिए, यहाँ से मैं बटन दबा दिया और सॉरी दिखता होगा आपको। देखिए हो गया ना पेट्रोल में। अब देखिए यहाँ पे कंडीशन इसकी, देख रहे हो। देखिए कैसे बिल्कुल ही काँप रहा है गाड़ी, जैसे कि ऐसे हो रहा है कोई 2 सिलेंडर पे चलता हो या 3 सिलेंडर में से कोई सिलेंडर काम ना करता हो। तो आज की वीडियो में हम इसी को चेक करेंगे, देखेंगे कि हमें इसमें क्या मिल रहा है। ये देखिए, हमने 2 नंबर पे सिलेंडर पे है ना, देख सकते हो इंजेक्टर पे हमने कनेक्ट कर लिया यहाँ पे बल्ब को। अब हम गाड़ी के सिलम मरवाते हैं तो इसमें सप्लाई आना चाहिए। मारो सिलम, मारो जी। देख रहे हो सप्लाई नहीं आ रहा है। तो दोस्तों यही प्रॉब्लम है इसमें। जैसे कि आपने देखा इसकी 2 नंबर सिलेंडर पे सप्लाई नहीं आ रहा है। 2 नंबर मतलब इंजेक्टर सिलेंडर पे सप्लाई नहीं आ रहा है। जो बेसिकली जो प्रॉब्लम है इस पर ही सप्लाई की। अब देखते हैं कि हमें इसमें क्या मिल रहा है, फिर मैं आगे आपको दिखाता हूँ। फर्स्ट इसमें आ गया, इसमें 12 वोल्ट आएगा। और इसकी ये देखिए, ब्लू पे क्या बताया था, वाइट बताया था ना मैंने आपको। ये देख रहे हो ना, ये इसकी वायर है इसकी। अब इस पर कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं कि यहाँ से कहीं कहीं से घूम के जा रहा है कि नहीं। दोस्तों हमने यहाँ पे पिन को कनेक्ट कर लिया है। अब मैं देख रहे हो आप, ये रहा पिन हमने ट्रेस कर लिया। और एक यहाँ पे हमने लगा रखी मल्टीमीटर कनेक्ट कंटिन्यूटी रेंज पे है। ये देखिए कोई विप की आवाज़ नहीं आ रहा है। देख रहे हैं ना आप, कोई विप की आवाज़ नहीं आ रहा। चलिए मैं 1 नंबर में एक बार चेक करवा देता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, हमने 1 नंबर में लगा दिया मल्टीमीटर की एक प्रोब को। दूसरे प्रोब हमारे हाथ में अब ECM के हम इसके पिन पे लगा रहे हैं। देख रहे हो ना आप, देखिएगा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा आपको। विप की आवाज़ आ रही है, देख रहे हो आप, देख रहे हो ना आप, विप की आवाज़ आ रही है। तो यानी कि इसकी कंटिन्यूटी मिल रही है, तो हमारी सप्लाई ठीक है। क्योंकि हमारा तो दिक्कत इसमें है ना। ये मैंने तो आपको एक दिखा दिया कि इसकी इसमें ही आ रहे हैं। तो चलिए मैं इसमें इसको दोस्तों हम क्या करने वाले हैं। अब हमने यहाँ पे तक कंफर्म कर लिया कि इसमें हमारे ECM से ग्राउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों हमने इसमें अब वायरिंग खोलने पड़ेंगे। तो वायरिंग खोलने से पहले कहा नहीं कि हम यहाँ पे एक ऐसे टेस्ट कर ले जिससे हमें कंफर्म हो जाए कि वायरिंग ही टूटी हो रही है। समझ रहे हो ना। तो ये देखिए, मैंने इस वाले पिन पे है ना, ये वाली पिन मैंने बैक प्रोबिंग कर दिया। अब गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। अब स्टार्ट करके देखेंगे कि ये ECM है ना, ECM ये ग्राउंड दे रहा है कि नहीं दे रहा है। ये टच लैंप से जैसे मैंने आपको यहाँ पे चेक करवाया था, वैसे यहाँ पे यो फ्लिकर करेगा यहाँ पे। देख रहे हो ना आप। अब गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, फिर दिखाता हूँ। अब हमने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है। देख रहे हो, इसकी एक प्रोब है, इसकी प्लस टर्मिनल पे है, दूसरी हमारे हाथ में। अब यहाँ पे हम लगा रहे हैं, देखिएगा अब क्लियर हो जाएगा। ये देखिए दे रहा है हमें यहाँ पे। तो दोस्तों इस पिन से है ना ECM ग्राउंड, मतलब कि ECM है ना, इसको कंट्रोल कर रहा है इंजेक्टर को। तब यहाँ पे हम क्या चेक करेंगे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको हम बाईपास टेस्टिंग कर देंगे। हम पता है हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक वायर यहाँ पे जोड़ देंगे। और जो इंजेक्टर की वायर है ना यहाँ पे, देख रहे हो ना आप, इसको कंट्रोल वायर, तो इसको हम यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देंगे। हमने पहले चेक किया था। अब चेक करेंगे कि हमारा प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं हुआ, इसमें सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये आप देखें, इस पिन पे हमने एक वायर दे दिया जिससे ECM ग्राउंड कर रहा है इंजेक्टर को। और ये दे दिया हम इंजेक्टर की कंट्रोल वायर पे, जहाँ से वो आ रहा है वायर। देख रहे हो ना आप यहाँ पे। अब गाड़ी को स्टार्ट करते देखिएगा, मिसिंग भी खत्म हो जाएगी बिल्कुल। यहाँ पे बल्ब भी जला के मैं आपको दिखाऊंगा।
टेस्ट लैंप से भी। ये आप देख सकते हो बिल्कुल ही गाड़ी हमारी टर्न हो गया, ओके हो गया, कोई मिसिंग मासिंग ना इसमें, देख रहे हो ना बिल्कुल ही। और अंदर भी दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए गाड़ी पेट्रोल पे है, ऐसे नहीं कि हम सीएनजी पे करके दिखा रहे हैं आपको। और यहाँ पे हम टेस्ट लैंप भी चला के आपको अभी दिखा रहा हूँ, कन्फर्म करवा रहा हूँ। तो चलिए गाड़ी का हम स्टार्ट कर रहे हैं, देख रहे हो आप पेट्रोल पे है गाड़ी। अब दिखाता हूँ वहाँ पे बल्ब मैंने कनेक्ट कर रखी है, तो देख रहे हो आप वाइब्रेशन हो रहा है, दिख नहीं होगा, ये देखिए, देख रहे हैं ना, क्लियर होता होगा आपको कैसे फ्लिकर कर रहा है। अब इसको हम लगाते देखिए, अभी मिसिंग कर रही है ना, अभी ख़त्म हो जाएगी, तो पहले कर रहे थे वैसे, अब देखिए, देख रहे हो ना आप बिल्कुल ही। दोस्तों इस वायरिंग को हमने दो तरह से टेस्टिंग कर लिया, मल्टी कंटिन्यूटी से रेंज पे भी, प्लस यहाँ सप्लाई देकर कर लिया कि ये वायरिंग कहीं ना कहीं कट रहा है। तो इस वायरिंग को हम खोलेंगे और जहाँ से जो कटा होगा रिपेयरिंग करते हो, तो आप जानते ही हो। तो हमें जो डायग्नोसिस का प्रोसेस था यही था हमारे पास। दोस्तों जैसे कि आपने देखा इस प्रॉब्लम का मैं कैसे सॉर्ट आउट किया है। एक तो मल्टीमीटर से आपको कंटिन्यूटी चेक करवा दिया, कंटिन्यूटी नहीं आ रही। दूसरे नंबर इससे हम ग्राउंड कर रहा है इंजेक्टर को कि नहीं कर रहा है, ये भी हमने चेक करवाया। दोस्तों आपको इसमें बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबा दें। कि आप लोग बटन सब्सक्राइब तो करते नहीं, लेकिन आपको छोटा चैनल देख के छोड़ देते हो, ऐसे नहीं। आप छोटे चैनल ही आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और देखने को मिलेगा। देखा है उन्हें कैसे टेस्ट करा है। अभी इस इंजेक्टर को तो मैं 3-4 तरह से और टेस्ट कर सकता हूँ, लेकिन दोस्तों वीडियो बड़ी हो जाएगी। जैसे जैसे हमारे पास प्रॉब्लम आएगी ना जिस टॉपिक पे, उसी टॉपिक पे हम वीडियो बनाते जाएंगे। बने रहिए आप हमारे वीडियो साथ में। फिर मिलते हैं कोई अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच।